हेलो दोस्तों, तो आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि जो हम फेवरेट करते हैं टिकटॉक में जो भी सॉन्ग हो वो फेवरेट नहीं होता है। मेरे भी नहीं हो रहे हैं। यहाँ पर मैं फ़ोटो सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट कर दूँगा। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ ऊपर सॉन्ग में क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पर फेवरेट में आ जाऊँगा। फेवरेट में यहाँ पर कोई भी सॉन्ग नहीं आ रहा है, इसलिए मैं आपको बताऊँगा कि आज कैसे फेवरेट सॉन्ग जो है आपके टिकटॉक में आएंगे। सबसे पहले हमें यहाँ पर प्रोफाइल में चले जाना है। प्रोफाइल में जाने के बाद यहाँ ऊपर थ्री डॉट को क्लिक करना है। सेटिंग एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऊपर अकाउंट पे क्लिक करेंगे। अकाउंट यहाँ पर हम सर्च अकाउंट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर सर्च एनालिस्ट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे जो भी फेवरेट सॉन्ग हैं वो टिकटॉक में आ चुके हैं। यहाँ प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कोई भी फ़ोटो या वीडियो मैं अपनी सिलेक्ट कर लूँगा। यहाँ से सिलेक्ट करने के बाद यहाँ ऊपर में सॉन्ग वाले ऐड सॉन्ग वाले ऑप्शन पर चले जाने के बाद यहाँ पर फेवरेट सॉन्ग सारे आ चुके हैं मेरे सामने। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें